नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल जड़ी बूटी विशेष में। दोस्तों, अगर आपको सर्दी खांसी हो गया हो, गला में दर्द रहता हो या आपको कफ की शिकायत रहती है, कोल्ड कफ हो गया हो, तो आज हम एक आसान सा तरीका बताने जा रहे हैं जिससे आप आसानी से घर पर तैयार कर सकते हैं और उसे यूज करके अपनी खांसी, गला दर्द जैसी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, कोई भी एक छोटा सा बर्तन ले लीजिए, लेकर उसे गैस पे चढ़ा देना है और गैस पे चढ़ाने के बाद उसे थोड़ी देर गर्म होने देना है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि धीरे धीरे ये गर्म हो रहा है। जो भी पानी उसमें लगा हुआ था वो सूख रहा है धीरे धीरे। जब यह अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें एक छोटा गिलास पानी डालकर उसे खौला देना है। अब इसमें पानी डालकर थोड़ी देर खौलने के लिए छोड़ देना है और देखिएगा धीरे धीरे ये बूंदा बूंदा आने लगेगा। इसका मतलब ये खौलना शुरू हो गया है। ठीक है, देखिए, और इसको और खौलाना है। पूरे 1 से 1.5 मिनट तक इसको खौलाना है ताकि इसमें भाप निकले। भाप निकलना शुरू हो जाए तब आप समझिएगा कि इसमें ये आपका पानी बिल्कुल तरीके से खौल गया है। कि आप इसमें देख रहे हैं यह पूरी तरह से खौल गया है। देखिएगा भाप निकलना शुरू हो गया है। अब जैसे ही यह खौल जाए तब आपको इसमें तब आप इसमें आधा चम्मच हल्दी मिला देना है। हल्दी, जैसा कि आपको पता है, ये बहुत ही बेहतरीन औषधि है जो प्राकृतिक रूप से हमें मिला है और हर घर में होता है। इसे थोड़ी सी हल्दी मिला करके इसे थोड़ा चला दीजिए। चलाने के बाद इसमें 1 चुटकी नमक डाल देना है ताकि आपका स्वाद इसमें बना रहे, आपको पीने में कड़वाहट ना लगे। ऐसे ही थोड़ा इसे खोलने के बाद इसमें थोड़ा सा घी मिला देना है। घी इसलिए मिलाना है क्योंकि खांसते खांसते क्या होता है कि गला में दर्द हो जाता है ना। गला दर्द होने के कारण क्या होता है, खांसी होने के कारण काफ़ी गला में दर्द रहता है। तो उस गले को दर्द को कम करने के लिए भी ये घी आपको असरदार साबित होगा। अब यह जैसे ही आपने इसमें घी मिला दिया, थोड़ी देर के बाद अब आपके लिए यह काढ़ा बिल्कुल तैयार है। आप इसको गैस को बंद कर दीजिए और इस काढ़े को उतार लीजिए। उतारने के बाद देखिए हमने यहाँ पे एक गिलास लिया है, छोटा सा गिलास है। अब इस गिलास में हम इसे चाय छन्नी से इसे अच्छे तरीके से छान लेंगे। छानने के बाद इसमें थोड़ा सा 2 बूंद 4 बूंद नींबू डाल देना है ताकि आपका एक स्वाद आपका बना रहे। नींबू भी बहुत ही अच्छा एंटीसेप्टिक है और ये आपका काढ़ा बिल्कुल तरीके से आपका तैयार हो चुका है। अब इसे थोड़ा ठंडा होने दीजिए। थोड़ा सुसुम गर्म होने के बाद आप इसे पी सकते हैं। ध्यान रहे, जब आपको पीना हो तभी इसे बनाना है। ठीक है, आप इसे सुबह पी सकते हैं या फिर रात में या शाम में पी सकते हैं। लगातार 3-4 दिन तक इसका सेवन करने से मैं उम्मीद करता हूँ आपका सर्दी, खांसी, गले का दर्द बिल्कुल तरीके से ठीक हो जाएगा और आप एकदम स्वस्थ रहेंगे। तो आज के लिए इतना ही। फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई औषधि के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें जिससे कि आपको आगे के वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। धन्यवाद।